मुद्रा रोड के किनारे एक बंजर जमीन थी। वहीं रोज एक नन्ही सी मोगरा आती और आम की एक छोटी सी पौधे को प्यार से पानी देती। वक्त गुजरा, पौधा पेड़ बन गया। उसकी हरी हरी डालियों पर एक दिन पीले रसीले आम झूलने लगे। मोगरा खुशी से झूम उठी, जैसे उसका सपना साकार हो गया हो। लेकिन एक रात जंगल से कुछ शरारती जानवर आए, सारे आम तोड़ लिए और पेड़ की डालियां भी तोड़ डाली। मोगरा सुबह आई, देखा आम गायब, पेड़ टूटा और उसके सपनों का शीशा भी। वो पेड़ के नीचे बैठकर रोने लगी, लेकिन तभी पेड़ की एक डाली हिली। उस पर एक छोटा आम अब भी मुस्कुरा रहा था। मोगरा ने आंसू पोंछे और फिर से पानी देने लगी, क्योंकि उम्मीद कभी नहीं टूटती। अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।